देखिए, जिनकी श्वास उखड़ती, मैं आपको योगी डॉक्टर शिव कुमार आप श्वास रोग के बारे में बताता हूँ। जिन बुजुर्गों की, जिन जवानों की श्वास उखड़ा करती है, परेशान रहते हैं, बार बार अस्पताल और डॉक्टरों के पास भागते हैं, तो हमारे चैनल से जुड़िए और श्वास संबंधी कंप्लीट दवा को यूज घर बैठे मेडिकल से लाके करिए। आपको 100% राहत मिलेगी। क्या करना है श्वास खांसी वाले को, जिसकी दम फूलती है, उसको एक टेरिफाइलिन टेबलेट लेनी है। एक टेरिफाइलिन टेबलेट लेनी है और उसके लिए एक न्यूरोबेन टेबलेट मिलो। ब्लड को एक सुखाती हैं दवाएं, तेज हैं तो ताकत भी बनी रहेगी, तो एक न्यूरोबेन टेबलेट ले लो और एक टेरिफाइलिन ले लो। अच्छी गोली ले लो रिटल्ट की। तो टेरिफाइलिन लेकर के और एक न्यूरोबेन लेकर के 2 दवाई हो गई। तीसरी दवा है डेकाड्रेन ले लो उसके साथ, 3 दवाएं हो गई। डेकाड्रेन उसे अगर बुखार भी है तो उससे बुखार के लिए केरोसिन ले लो, बुखार के लिए केरोसिन ले लो। और बुखार नहीं है फिर भी उसे हल्की दवा दे दो। तो ये दवाएं लेकर, टेरिफाइलिन लेकर, लिख लो आप, समझ लो खूब मेरी वीडियो देखिए। टेरिफाइलिन लेकर एक टेबलेट डेकाड्रेन की लेकर के, एक टेबलेट न्यूरोबेन की लेकर के और एक टेबलेट केरोसिन लेकर के उस श्वास खांसी वाले को दे दो। श्वास खांसी में उसको 100% आराम मिल जाएगा। ऐसी 3-4 खुराकें उसे दे दो। महंगी भी नहीं है, सस्ती दवा है, मेडिकल से ले आओगे, आराम से चलते रहो। लेकिन उसके अंदर एक काम आप जरूर करें कि उसके अंदर ये टेरिफाइलिन जो है, तेज़ दवाइयाँ होती हैं, ये ताकत की न्यूरोबेन उसे ज़रूर देते रहें और दमदार चीज़ खाते रहें ताकि हमारे अंदर और कमजोरी। श्वास खांसी वाले बेचारे बहुत जल्दी ही पिचक जाते हैं क्योंकि बहुत दवा खानी पड़ती है। इसलिए श्वास खांसी की दवा एक कंप्लीट है, यही दे दो आप और 100% उस रोगी को राहत मिल जाएगी, आपको आराम, बच जाओगे डॉक्टरों के लूटने से। इसी प्रकार से मेरे चैनल को आप सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए। 45 वर्षों का अनुभव है मुझे, कर रहा हूँ मैं इस कार्य को। नमस्कार सब भैया बहनों को।